खुद का प्रज्ञा केंद्र चलाना, सीएससी सेंटर खोलना है तो पीसी कौन सा ले, यही सोच रहे हो? है चलो बता ही देते। इसके लिए मिनिमम बजट 10 से 15 हजार तो रखना होगा। ऑनलाइन काम करने सीएससी सेंटर या फिर प्रज्ञा केंद्र का काम के लिए इतना तो बजट रखना पड़ेगा। अब इसके लिए i5 का 4th जनरेशन प्रोसेसर यूज करना होगा, 8 GB का रैम, 256 GB का SSD, एक मदरबोर्ड, ये कैबिनेट, एक पावर सप्लाई, कीबोर्ड, माउस और 24 या 22 इंच का स्क्रीन। सबसे मिनिमम कॉन्फ़िगरेशन सोचे तो कम से कम 10 से 15 तक तो जाना होगा और यही कॉन्फ़िगरेशन में तभी हो पाएगा। बाकी सेम चीज हमारा वेबसाइट में भी मिल जाएगा, वहां जाके थोड़ा थार करो, व्हाट्सअप करके पूछ सकते हो। और वीडियो पसंद आ गया तो लाइक ठोके सब्सक्राइब कर देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। खत्म।